क्या आप भी च्यवनप्राश खाते हैं? अगर नहीं खाते हैं तो आज के बाद जरूर खाएंगे। च्यवनप्राश खाने के कुछ ऐसे लाजवाब फायदों के बारे में जानोगे आप जो खाने पर मजबूर हो जाओगे। फायदा तो बताऊंगा, लेकिन च्यवनप्राश खाने के कुछ खतरनाक नुकसान भी हैं। इसके बारे में जान लेना, नहीं फायदा कम नुकसान ज्यादा होगा। और मैं बिल्कुल भी नहीं चाहता हूँ कि आपका 1000 रुपए से 2000 रुपए बर्बाद कर दो आप अपने इलाज में। आज हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं कि च्यवनप्राश किसको नहीं खाना चाहिए और च्यवनप्राश खाने के कुछ खतरनाक नुकसान भी हैं। और च्यवनप्राश खाने के क्या फायदे हैं? च्यवनप्राश खाने के बहुत लाजवाब फायदे हैं। सर्दी, एलर्जी, खांसी से बचने के लिए ठंडक में क्या खाएं? च्यवनप्राश कितने साल के बच्चों को खिलाना चाहिए? सर्दी खांसी से कैसे बचें? सर्दी की एलर्जी से कैसे बचें? सर्दी में ठंड से कैसे बचें? आज ये सारा कुछ हम इस वीडियो में बताने वाले हैं, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। नंबर 1, च्यवनप्राश किसको नहीं खाना चाहिए? च्यवनप्राश का सेवन ब्लड प्रेशर के मरीजों के लिए भी हानिकारक माना गया है। दरअसल जिन लोगों को हाई ब्लड प्रेशर की शिकायत रहती है, ऐसे लोगों को च्यवनप्राश खाने से बचना चाहिए, क्योंकि इसकी गर्म तासीर आपको नुकसान पहुंचा सकती है। नंबर 2, च्यवनप्राश खाने के खतरनाक नुकसान। च्यवनप्राश बहुत ज्यादा मात्रा में खाने से नुकसान भी हो सकता है। अधिक सेवन से अपच, पेट फूलना, पेट में सूजन, लूज मोशन और पेट में दिक्कत हो सकती है। वयस्क रोजाना 1 चम्मच च्यवनप्राश को सुबह शाम गुनगुने दूध या पानी के साथ ले सकते हैं। ही बच्चों को रोजाना आधा चम्मच ज्यादा च्यवनप्राश नहीं खिलाना चाहिए। चलिए दोस्तों, अभी हम बात करते हैं फायदों के बारे में। नंबर 3, च्यवनप्राश खाने के लाजवाब फायदे। च्यवनप्राश को आंवले से बनाया जाता है। शरीर में न्यूट्रिएंट्स यानी पोषक तत्वों की कमी को दूर करता है। इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट्स स्किन के लिए फायदेमंद होते हैं। च्यवनप्राश खाने से ब्लड सर्कुलेशन सही होता है। मेंटल एबिलिटी को बढ़ाने में च्यवनप्राश फायदेमंद होता है। दिमाग को तेज करता है और याददाश्त मजबूत करता है। 4, च्यवनप्राश ठंडक में खाने के गजब के फायदे। सर्दी दिन सुबह और शाम के समय च्यवनप्राश खाने से सर्दी से पैदा होने वाली बीमारियां नहीं होती। 3, पाचन से जुड़ी परेशानियों में च्यवनप्राश बहुत फायदेमंद है। इसे रोजाना खाने से पाचन की सभी परेशानियां खत्म हो जाती हैं और पाचन तंत्र मजबूत होता है। नंबर 5, च्यवनप्राश खाने के बहुत लाजवाब फायदे हैं। ठंड के मौसम में च्यवनप्राश बहुत फायदेमंद होता है। शरीर को होने वाले वायरल इन्फेक्शन से बचाता है। च्यवनप्राश विटामिन, मिनरल और एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होता है। च्यवनप्राश का सेवन प्रजनन क्षमता को भी बढ़ाता है। नंबर 6, सर्दी, एलर्जी, खांसी से बचने के लिए ठंडक में क्या खाएं? च्यवनप्राश खाएं। च्यवनप्राश मौसम में बदलाव के कारण बार बार होने वाले संक्रमण जैसे खांसी और जुकाम, एलर्जी, राइनाइटिस को नियंत्रित करने में मदद करता है। च्यवनप्राश ऐसी स्थितियों के लिए सबसे अच्छे आयुर्वेदिक उपचारों में से एक है। च्यवनप्राश का नियमित उपयोग बार बार होने वाले संक्रमणों से लड़ने के लिए प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने में मदद करता है। नंबर 7, च्यवनप्राश कितने साल के बच्चों को खिलाना चाहिए? 1 से 5 साल के बच्चों को आधा चम्मच च्यवनप्राश खिलाना चाहिए। 6 से 12 साल के बच्चों को 1 चम्मच च्यवनप्राश खिला सकते हैं। 12 से ज्यादा उम्र के लोग 2 चम्मच च्यवनप्राश खा सकते हैं। बैद्यनाथ च्यवनप्राश आपको मेडिकल स्टोर पर मिल जाएगा, और अगर नहीं मिलता है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से आप बैद्यनाथ च्यवनप्राश खरीद सकती हैं। अगर आप गोरा होना चाहती हैं तो राइट साइड वाली वीडियो पर क्लिक करें, और अगर आप तंबाकू खाते हैं, फायदा नहीं मालूम, तो लेफ्ट साइड वाली वीडियो पर क्लिक करें। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन जरूर दबाएं।